दोस्तों, यह जो वीडियो देख रहे हैं ना आप, यह मुरादाबाद के समाजवादी पार्टी के कार्यालय का है। यह वीडियो समाजवादी पार्टी का काला चिट्ठा उजागर करता है। समाजवादी पार्टी ने अपनी सरकार में सरकारी जमीन पर ही अपना यह आलीशान कार्यालय बना डाला और अब योगी बाबा ने इसे संज्ञान में लेते हुए इस पर भेज दिया है अपना बुलडोजर और बुलडोजर ने अपनी कार्रवाई करनी शुरू कर दी है। तो दोस्तों, यह जो वीडियो है यह आप देख सकते हैं कि इसमें कैसे समाजवादी पार्टी का काला चिट्ठा उजागर हो रहा है। तो आज का मेरा वीडियो यही तक था। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, मेरा ये वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। जय हिंद।